मैडम स्माइल। अरे वेयर आर दे? अरे कौन? आयरन मैन, अच्छा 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 अच्छा। स्कारलेट विच। अरे दांतों में पास्ता फंस अरे गया। आ गए। हेलो सर, हेलो टोनी स्टार्क। पेपर भी है। तुम बीच में खड़े रहो ना। शील स्टैंड। अरे नहीं अरे नहीं यार, अभी तो बहुत स्ट्रगल करना है, करण के शो पे भी जाना है। हाँ बेटा, नहीं भूलूंगा। अरे डिम्पल मैम, नोलन की मूवी का स्पॉइलर तो दे दो। अरे हट, पागल हो अरे, गए। अमानी अंबानी मैम। मैम, अंबानी अंबानी मैम। आ रही है। गला काट। तो मैं रेमो सर को यही कह रहा था कि डीआईडी के एपिसोड्स को खींच के मूवियां मत बनाया करो। ये साला वीडियो बनाते बनाते इन्हीं की वेडिंग में आ गया। अरे भुवन, अबे आरजे अभिनव है वो। हैं? हेलो मैम, कैसे हो? डोंट आस्क मी यार। और छोटा वाला कैसा है? उसका भी वाह शुरू हो गया। अरे बाप रे। कम ना, कब से फेक स्माइल कर रही हो अकेले? हाँ। एक बार बुलाती हूँ तो आ जाया करो ना तुम लोग। बेटा तू एक काम कर, तू बीच में आ जा। हाँ, करण मामू रात को ये सारी वीडियोस देखते हैं, फिर सोचते हैं कि किसको लॉन्च करना है। क्या ना मैम, थोड़ा लहंगा ट्वेल कर दो ना। किस हक से ऑर्डर देती हो तुम? हमें तो पूछने को बोलते हैं। अबे छापड़ी के तुम लोग यहाँ क्या कर रहे हो? मैं वहाँ संजय को पोस्ट करना सिखा रहा था। सॉरी सर, सॉरी अनिल सर। अभी बुढ़ापे में कितने साल? अरे क्या बात है यार, बहुत होते 5 साल यार। रेखा मैम बहुत सुंदर लग रही है। एक सोलो प्लीज। हाँ नहीं, वहीं पे यहाँ कहाँ आ रही है? हाँ, आ जाती। नहीं अरे यहाँ पीठ कहाँ दिखा? इधर फेस कीजिए। हाँ यहाँ देखिए। मुझे बोला वहां देखना। अरे उधर मुंह करें, उधर तो जलसा है, वहां क्यों देखें? इधर, हाँ इधर देखिए। हाँ अच्छा बाबा ठीक। रवीना मैम, तेज था झोंका, क्या करूं, क्या करती मैं मरूं? सी। अरे वाह, अरे बाबा आ गया हमारा बाबा और मैडम एकदम हॉट कपल। वाह, एकदम पोपट और मिर्ची। अच्छा, बाबा का डकार बनियान में फंस गया है। अरे अर्जुन बेटा, जय जियो अंकल, जय जियो। क्या हाल है? बढ़िया। जय जियो मैम। हेलो बेटा, जय जियो, कैसे हो? बस नेटवर्क नहीं आ रहे, बाकी सब सही है। हम फीडबैक फॉर्म है क्या? और वही जय डॉल्फिन, जय वोडाफोन, क्या जय हाल है? वोडाफोन। व्हाट्सअप यूनिनोर। मुकेश सर, मेरे नेटवर्क नहीं आ रहे सर, क्या करूं? अरे मैं 2 दिन से खुद एज पे चला रहा हूँ। अच्छा सर, मैडम एक दूसरे को देख के फेक स्माइल कीजिए। अरे फेक कैंडिड, वाह। सिमी मैम, बचपन में आपका देखते थे रमडेस। अरे बाप रे। आप और अब्बास मस्तान तीनों सेम कपड़े हैं?